अगर आपके कानों में तरह तरह की आवाज आती है, जैसे सीटी बजती है, जैसे झींगर से बजते हैं, या कानों में दर्द यानी खिंचाव होता है और आपको टिनिटस की बीमारी हो गई है, ये किस कारण होती है? अगर हम ज़्यादा एयरबड यानी कानों में लीड लगाते हैं, गाने सुनते तेज आवाज में, या कोई पुरानी चोट लगी है, तो जिसके कारण हमारी जो नसें हैं कानों में, ये पीछे वाली, ये वीक यानी कमजोर हो जाती है, जिसके कारण हमें एक नई बीमारी बन जाती है जिसको बोलते हैं टिनिटस, यानी कान में तरह तरह की आवाज आना। तो आपको मैं इसका एक ऐसा देसी नुस्खा बता रहा हूँ, देसी इलाज बता रहा हूँ। आपको करना क्या है, आपको 10 ग्राम लेना है सुखदर्शन का तेल, और 5 ग्राम लेना आपको लहसुन का तेल। ये दो तेल आपस में मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद रात को सोते वक्त आपको इसको गुनगुना करना है, यानी निवाया करना है तेल को, और दो दो बूंद दोनों कानों में डालें। आप देखेंगे कि 15 से 20 दिन में आपको बहुत आराम यानी बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा आपको। अगर आपको तरह तरह के कानों की में आवाज आती है, यानी टिनिटस की बीमारी है आपको, दोस्तों ये जरूर करें आप मेरे कहने से। ये